Next is question number 13. So let's see what the question says first. A circular coil of 30 turns and radius 8 cm carrying a current of 6 ampere is suspended vertically in a uniform horizontal magnetic field of magnitude 1 tesla. The field lines makes an angle 60 degree with the normal to the coil. Calculate the magnitude of the counter torque that must be applied to prevent the coil from turning. Part 1. Part 2 is that would your answer change if the circular coil is replaced by a planar coil of some irregular shape that encloses the same area. Okay, so हमारे पास एक coil given है, okay, उस coil का जो number of turns है, that is given as 30, radius is given as 8 centimeter, and it is carrying a current of 6 ampere, इसको एक vertical plane में suspend किया हुआ है, such that the area vector is making an angle 60 degree with respect to a uniform horizontal magnetic field of 1 tesla. अब of course ये जो coil है, this will be experiencing a torque, और उसको counter करते हुए हमें कितना torque apply करना पड़ेगा, so that we can prevent that coil from turning. That is part 1. Part 2 is that अगर instead of that circular coil, अगर हमें कोई एक irregular shape का एक planar coil दे रखा है, which is having the same area enclosed as that of the circular coil, then क्या आपका answer अलग होगा कि नहीं? पहले part 1 के comparison में part 2 में कोई difference होगा कि नहीं? अगर होगा तो उसके answer like difference कितना होगा? Okay, that is the thing. So, हम सबसे पहले circular coil का case देखते हैं. So, the given values are number of turns was given, that is 30. Current passing was I ampere, that was also given. Area was pi r square and B equal to 1 tesla and the theta was 60 degree. Theta was 60 degree. So, here this is the area vector you can see. This is the area vector and here this is the magnetic field. Okay, and see angle is 60 degree and I marked the current here in this area. Okay, now hame pata hai tau equals to m cross b. Tau equal to m cross b. Fine. So tau equal to m cross b hai. To iske wajah se is pe jo value jo hoga, torque ka jo value hoga, m का वैल्यू हमें पता है, it is n times I into capital N times I into A into B होंगे, okay, m का वैल्यू n times I into A हो गया, and here this is B, and here this is sin theta value, okay, so n का वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया 30, I का वैल्यू 6, एरिया आ गया आपका pi into r square, r को मैंने SI यूनिट में कन्वर्ट किया, वो 0.8 सेंटीमीटर, magnetic field was 1 and sin 60. Okay, so this will give the answer as 3.134 Newton meter. So this is the torque due to the magnetic field. Okay, so agar hum chahte hain ki this particular coil not to be turned, so hume jo counter torque apply kar jo karna hoga, of course it has to be of same magnitude. Okay, same magnitude torque aapko iska opposite direction में apply करना पड़ेगा, तब जाकर के इसको turn करने से आप रोक पाएंगे. So the magnitude of the counter torque required is also the torque due to the magnetic field. Okay, so that was the first part, isn't it? Fine. Now the second thing is regarding an irregular shaped one. अब आप देखिए ऊपर वाला जो केस है उसमें वी हैड ए सर्कुलर कॉइल. अब इस केस में आप देख सकते हैं आई एम हैविंग ए कॉइल दैट इज ऑफ ए
an arbitrary shape, देखो एक irregular shaped one है, but you must not miss one thing, आप देखिए, but area enclosed is the same thing, area enclosed is the same thing, so ये देखो, ये area vector हो गया आपका, and this is the magnetic field, okay, so torque expression में आपने देख लिया था, torque was equal to N I A B sin theta. So, shape change हो गया, but सारे बाकी सारे parameters remains the same only, है ना? So, इस वजह से इस केस में भी टॉर्क क्या होगा? उतना ही रहेंगे 3.134 न्यूटन मीटर. So, इस केस में भी जो एक्सटर्नल एजेंट को जो टॉर्क रिस्टोरिंग टॉर्क अप्लाई करना पड़ेगा, सो इट विल बी द सेम ओनली. ओके, सो टॉर्क इन केस वन रिक्वायर्ड दैट इज इक्वल टू द टॉर्क रिक्वायर्ड इन केस टू एज वेल. सो देयर इज नो चेंज, दैट मीन्स इट इज shape independent. I repeat, it is shape independent. It is. Next is question number 14. Question number 14 says, two concentric circular coils X and Y of radii 16 cm and 10 cm respectively lie in same vertical plane containing north-south direction. Coil X has 20 turns and carries a current of 16 ampere. Coil Y has 25 turns and carries a current of 18 ampere. The sense of current is in X is clockwise and Y is anticlockwise for an observer looking at the coil facing towards west. Give the magnitude and the direction of the net magnetic field due to the coil at the center. So that is a question. ओके, नाउ लेट अस लुक टुवर्ड्स द सॉल्यूशन. सो पहले एक बार इसका फिगर देखते हैं. एक्स बड़ा था, सो आप देख सकते हैं, सो हियर दिस इज एक्स एंड हियर दिस इज वाई. सो करंट पासिंग थ्रू वाई, देखिए, फॉर द पर्सन हु इज लुकिंग फ्रॉम राइट हैंड साइड एंड द वन लुकिंग टुवर्ड्स वेस्ट, उसके लिए एंटी क्लॉक वाइज. और आप देख सकते हैं, दिस शुड हैव बीन द डायरेक्शन ऑफ बी सफिक्स वाई. डायरेक्शन निकाल सकते. सो दिस इज बी वाई एंड हियर दिस इज बी एक्स. ओके, नाउ सो ये हो गया डायरेक्शन. सो इट्स वेरी क्लियर, बी वाई एज वेल एज बी एक्स एक दूसरे का ऑपोजिट है. ओके, सो बी एक्स का डायरेक्शन जो है दैट इज टुवर्ड्स वेस्ट एंड बी वाई का जो डायरेक्शन है दैट इज टुवर्ड्स वाई, दैट इज टुवर्ड्स ईस्ट. ओके, सो आई रिपीट, बी एक्स का जो डायरेक्शन है दैट इज टुवर्ड्स वेस्ट एंड बी वाई का जो डायरेक्शन है दैट इज टुवर्ड्स ईस्ट. ओके, सो ये सारे गिवन वैल्यूज लिखा हुआ है. देखिए, आर एक्स 0.16, आर वाई 0.10, एन एक्स 20, and y 25, ix 16, iy 18. Now the magnetic field due to a current carrying circular loop at its center, general expression b equal to mu naught by 4 pi 2 pi I upon r. So that is a general expression. Okay, now hum coil number, coil named x ke liye jab aap apply karoge the same expression, if we apply for coil named X, so that is going to be Bx equal mu naught by 4 pi 2 pi into Ix multiplied by Nx. Okay, so here this is Nx, number of turns, okay, upon Rx. ये होना चाहिए, और इसका direction मैं already बोल चुका हूँ, X के वजह से जो है that is towards west. Okay, now coming to the second coil, that is coil Y. अब देखिए, बी वाई दैट हैज टू बी इक्वल टू म्यू नॉट पाई 4 पाई 2 पाई इनटू आई ऑफ वाई इनटू एन ऑफ वाई. एन ऑफ वाई वाज 25, ओके, अपॉन आर ऑफ वाई. ओके, एंड दैट हैज टू बी टुवर्ड्स व्हाट ईस्ट. ऑलराइट, नाउ बी एक्स का जो वैल्यू आप कैलकुलेट करोगे, सो यू नीड टू सब्स्टिट्यूट ऑल द वैल्यूज. सो मैंने म्यू नॉट आई का वैल्यू पुट किया, आई वाज 16, n का वैल्यू मैंने पहले सब्स्टिट्यूट किया था और r का वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया. ओके, r का वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया, सो मुझे वैल्यू मिल रहा है as 1.256 into 10 to the power minus 13 towards west. ओके, और by का जो वैल्यू जो मिल रहा है that is
मी नॉट बाई 4 पाई, 2 पाई इंटू आई का वैल्यू 18 था, ओके एन का वैल्यू पहले सब्स्टिट्यूट किए थे दैट वाज 25, आर का वैल्यू इट वाज 10 सेंटीमीटर दैट इज 0.10, सो आई एम गेटिंग द आंसर एज 2.82 इंटू 10 टू पावर माइनस 3 टुवर्ड्स ईस्ट, ओके सो देखिए ए बी 10 टू पावर माइनस 3, ए बी 10 टू पावर माइनस 3 दैट मीन्स दे आर ऑफ सेम ऑर्डर, सो नेट मैग्नेटिक फील्ड इज सपोज टू बी वॉट बी वाई माइनस बी एक्स because it's very clear that by is greater than bx, so net magnetic field jo hoga wo by ka direction mein hoga aur y ka direction that was towards east, okay so the net magnetic field is aap dekh sakte hain it is 2.82 minus 1.256 into 10 to the power minus 3 tesla towards east, so the answer is 1.564 into 10 to the power minus 3 tesla towards east. Now please note one thing, एनसीईआरटी में ये जो क्वेश्चन है इसका एक्स और वाई लूप का जो डायरेक्शन है वो ऑपोजिट दे रखा है. एक्चुअली आई मेड ए मिस्टेक व्हाइल मेकिंग द डायग्राम, सो एक्स और वाई का जो डायरेक्शन है वो ऑपोजिट दे रखा है एनसीईआरटी में, ओके सो जस्ट बिकॉज ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन इंस्टेड ऑफ ईस्ट हमारे इधर ईस्ट आया था, टेक्स्ट बुक में आपको वेस्ट दिखाई देंगे, दैट इज जस्ट बिकॉज ऑफ द चेंज इन डायरेक्शन ऑफ करंट पासिंग थ्रू coil 1 and coil 2, okay. Next is question number 15. 15 says a magnetic field of 100 goes is required which is uniform in a region of linear dimension about 10 cm and an area of cross section of 10 to the power minus 3 meter square. The maximum current carrying capacity of the wire of the given coil is 15 ampere. The number of turns per unit length that can be wound round a cord is at most 1000 turns per meter. Suggest some appropriate design particular of a solenoid, design particulars of a solenoid for the required purpose. Assume the core is not ferromagnetic. So हमें एक 100 गोस, गोस एक्चुअली इट इज अ सीजीएस सिस्टम ऑफ मैग्नेटिक फील्ड आपको पता है, सो 1 गोस का रिलेशन इट इज 10 टू पावर माइनस 4 टेस्ला, ओके और हमें एक 10 सेंटीमीटर लेंथ एज वेल एज विद इन एन क्रॉस सेक्शनल एरिया लिमिट ऑफ 10 टू पावर माइनस 3 मीटर स्क्वायर में हमें 10 गोस का एक मैग्नेटिक फील्ड चाहिए. इसके लिए मुझे जो अरेंजमेंट बनाने के लिए जो कोयल दिया हुआ है उस कोयल में से मैं 15 एम्पियर करंट से ज्यादा पास करा भी नहीं सकता और द मैक्सिमम नंबर ऑफ टर्न्स दैट आई कैन हैव इन 1 मीटर लेंथ इज 1000 आल्सो, इससे ज्यादा मैं कर भी नहीं सकता, ओके सो विद इन दिस लिमिटेशन आई हैव टू सजेस्ट ए प्रॉपर डिजाइन व्हिच कैन ऑफर मी 100 गोस ऑफ यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड अलोंग ए लीनियर डायमेंशन, ओके सो हमारा जो गिवन मैग्नेटिक फील्ड जो है रिक्वायर्ड मैग्नेटिक फील्ड दैट इज 100 गोस, इसको आप एसआई यूनिट में कन्वर्ट करोगे इट्स गोइंग टू गिव द वैल्यू एज 0.01 टेस्ला. आई मैक्स का वैल्यू जो है दैट इज 15 एंड स्मॉल लेटर एन मैक्स, मैक्सिमम नंबर ऑफ टर्न्स पर यूनिट लेंथ इज 1000, सो ये जो लिमिट है हमें एक्सीड नहीं करना है, ओके सो लेट अस गो. सो ऑफ कोर्स लीनियर डायमेंशन में मैग्नेटिक फील्ड चाहिए, देन we need a uniform magnetic field as well. So हमें जो familiar structure है that is of the solenoid. हमारा जो familiar structure है वो solenoid का ही है. So solenoid का magnetic field का expression that is written over here B equals to mu naught Ni. B equal to mu naught Ni. So required magnetic field 0.01 tesla. वो मैंने आपको इधर लिख दिया. Mu naught का value as you all know that mu naught by 4 pi का जो value है that is equal to 10 to the power minus 7 है. So mu naught का value होगा 4 pi into 10 to the power minus 7, so that is mu naught ka value likha hua hai n into I, okay so either n into I ka jo value aayenge, so either maine kya kiya isko 4 pi into 10 to the power minus 7 ko left ki taraf leke aaya, so n into I ka jo value jo mujhe mil raha hai that is 7957.74, this is the value I am getting, so n into I equal to 7957.74 इस कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाला कोई भी डिजाइन आई कैन चूज, कोई भी डिजाइन आई कैन चूज, लाइक मैंने एन को ले लिया
1000. So number of turns, तो of course there has to be an integer only. So n को मैंने 1000 ले लिया. Okay. So current का वाली मुझे कितना maintain करना है? 7.9. That means approximately 8 ampere. Okay. So n equal to 1000 and I equal to 8 ampere. I का value 15 था, so I can go for that. Okay. Another suggestion is n equal to 800. N equal to 800. So approximately I का जो value आएंगे approximately equal to कितना आ जाएगा? देखिए 10 ampere आ जाएंगे approximately. 10 ampere आ जाएगा. Okay. So इस तरीके से I can go for any particular combination, any particular design जो इस particular situation, इस particular condition को satisfy कर सकता है. Okay, so that was question number 50. Okay. So next question is question number 16. Question number 16 is a bigger question compared to that of another one. Part 1 is very easy, part 2 is somewhat lengthy. Okay. So let's have a look. For a circular coil of radius capital R and capital N turns carrying a current capital I, the magnitude of magnetic field at a point on its axis at a distance small letter x from its center is given by B equal to mu naught by 4 pi 2 pi I R square N upon R square plus X square. Show that this reduces to the familiar result for field at the center of the coil. यानी कि जो given expression जो है, that is for the magnetic field at any point at a distance of x along its axis of a circular coil का expression है given expression जो है. Now हमें ये prove करके दिखाना होगा इस particular expression से हम magnetic field at the center of the coil निकाल सकते हैं. That is the part part number one. Okay, so पहले हम वो देख लेते हैं, उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर टू पे आएंगे. ओके, सो लेट अस हैव अ लुक टू द फर्स्ट सॉल्यूशन ऑफ पार्ट नंबर वन. ये देखिए, सो दिस इज दैट सर्कुलर लूप, दिस इज सिंगल लूप. मैंने इधर एन नंबर ऑफ लूप नहीं लिया हुआ है, फॉर दिस इज फॉर वन लूप. वन लूप के लिए जो एक्सप्रेशन होना चाहिए, दैट इज म्यू नॉट बाई 4 पाई 2 पाई इंटू आई आर स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर द होल टू पावर 3 बाई 2. And once it is for capital N number of turns, so इधर ये capital N से multiply करेंगे. Okay, now once the point P is at the center, है ना, so P travel करके O में पहुंच चुका है. O में पहुंच जाएंगे means x का वाली क्या हो जाएगा, zero हो जाएंगे. X का वाली zero हो जाएंगे. Here this is going to be R square into 3/2. कट जाएंगे. नीचे R cube और ऊपर R square, so नीचे एक R रह जाएगा term. ये देखिए, so our final expression is going to be mu naught by 4 pi 2 pi I times 2 pi into I times N upon capital R. Fine, so ये same expression है, this is the same expression, standard expression यही है जो circular loop का सेंटर में मैग्नेटिक फील्ड का स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन भी यही है. ओके, सो हमें पार्ट वन में यही बोला गया है कि रिड्यूस दिस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन. ओके, नाउ हैव अ लुक एट पार्ट नंबर टू. कंसीडर टू पैरेलल कोएक्सियल सर्कुलर कॉइल्स ऑफ इक्वल रेडियस. हमारे पास दो सर्कुलर कॉइल्स है, दोनों का रेडियस कैपिटल आर है और दोनों का नंबर ऑफ टर्न्स कैपिटल एन है और दोनों में जो करंट है वो सेम डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है. Okay, current is flowing in the same direction. And these two coils, these two coaxial coils are separated by a distance capital R also. Okay, now हमें ये दिखाना है, ये दोनों coil के जो mid point है. Okay, that is coil 1 से भी R by 2 distance और coil 2 से भी R by 2 distance में जो magnetic field जो होगा, that is going to be a uniform magnetic field. और उसका जो अप्रोक्सीमेट वैल्यू जो होगा, दैट इज बी इक्वल टू 0.72 टाइम्स म्यू नॉट एन इनटू आर. सो हमें ये प्रूव करके दिखाना है एट द सेंटर मिड पॉइंट, ओके, ऑफ द स्ट्रक्चर. सो लेट अस हैव ए लुक ऑन टू द डायग्राम.
देखिए इसका डायग्राम कैसे होगा. सो दिस इज गोइंग टू बी द डायग्राम. देखिए सो दिस इज कॉइल नंबर वन. ओके, ये कॉइल नंबर वन हो गया. ये आपका कॉइल नंबर टू है. रेडियस दोनों का आर. ठीक है, दोनों में करंट का डायरेक्शन आप देख सकते हैं, इट इज इन द सेम डायरेक्शन ओनली. ओके, इधर भी ऐसे और इधर भी ऐसे. फाइन. सो कॉइल नंबर वन के वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन होगा वो राइट की तरफ होंगे बी वन, और टू के वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो भी राइट की तरफ ही होगा, दैट इज बी टू. बट ध्यान रखना बी टू इज गोइंग टू बी ग्रेटर देन बी वन. सो अगर पॉइंट पी कंसिडर करते हो सो बी वन इज गोइंग टू बी ग्रेटर देन बी टू. फाइन. और इधर पॉइंट क्यू अगर आप कंसिडर करते हो, ठीक है, सो वन इज गोइंग टू बी ग्रेटर देन टू. ये ध्यान रखना. ऑल राइट, नाउ आई एम गोइंग टू कंसिडर ए पॉइंट पी. ओके, अब आप एक चीज ध्यान रखना, ये जो डिस्टेंस है ये मिड पॉइंट से लेकर के इधर तक का जो डिस्टेंस है दैट इज स्मॉल लेटर डी, और इधर से लेकर इधर तक का डिस्टेंस जो है आर बाई टू मार्क है ही है. एंड डी का जो वैल्यू है दैट इज वेरी वेरी लेस कंपेयर टू दैट ऑफ आर बाई टू. दिस इज स्पेशल कंडीशन, ये ध्यान रखना. नाउ आई एम गोइंग टू कंसिडर दिस पॉइंट पी. ये पी वाला पॉइंट कंसिडर. सो पॉइंट पी जो है कॉइल नंबर वन से, आई रिपीट, कॉइल नंबर वन से आर बाई टू प्लस डी डिस्टेंस पे पॉइंट पी, और कॉइल नंबर टू से एट ए डिस्टेंस ऑफ आर बाई टू माइनस डी डिस्टेंस पे. कॉइल नंबर वन से और कॉइल नंबर टू से. सो कॉइल नंबर वन के लिए दिस इज एक्स वन, जो हमारा जो गिवन एक्सप्रेशन जो था अलोंग एक्सिस, और कॉइल नंबर टू के लिए दिस इज द डिस्टेंस दैट इज एक्स टू. ओके, नाउ लेट अस कंसीडर व्हाट कुड बी द मैग्नेटिक फील्ड एट पी ड्यू टू कॉइल नंबर वन. सो उसको मैंने बी वन बोल रहा हूँ. जनरल एक्सप्रेशन इज म्यू नॉट बाई फोर पाई. जनरल एक्सप्रेशन इज म्यू नॉट बाई फोर पाई टू पाई इंटू आर स्क्वेयर टाइम्स एन इंटू आई अपॉन आर स्क्वेयर प्लस एक्स स्क्वेयर टू पावर थ्री बाई टू. सो दैट इज अ जनरल एक्सप्रेशन, हमें पता है. सो म्यू नॉट बाई फोर पाई टू पाई आई इंटू आर स्क्वेयर एन, इतना सारा सेम है, आर स्क्वेयर अपॉन, इधर आएंगे एक्स वन. x1 का वैल्यू मैंने आपको ऑलरेडी बोल चुका हूँ, r by 2 into d, all square raised to power 3 by 2, okay? Now b2 का वैल्यू, similarly mu not by 4 pi, 2 pi I r square n upon r square plus, ये हो जाएगा x2, x2 का वैल्यू r by 2 minus d all square, okay? So net magnetic field p में दोनों का direction same है, so directly ये दोनों add हो जाएगा, है ना? Directly दोनों add हो जाएंगे. Add करते वक्त जो कॉमन वैल्यू से वो सारे के सारे बाहर निकाल दिया, दैट इज म्यू नॉट बाय 4 पाई 2 पाई आई आर स्क्वायर इनटू एन, ये बाहर निकाल दिया. अब जो डिनोमिनेटर में जो टर्म है वही है इधर. देखिए आर स्क्वायर प्लस आर बाय 2 प्लस डी रेज टू पावर डी बाय 2 होल स्क्वायर रेज टू पावर 3 बाय 2 प्लस 1 अपॉन आर स्क्वायर प्लस आर बाय 2 माइनस डी होल स्क्वायर रेज टू पावर 3 बाय 2, है ना? आई रिपीट, दिस वाज x1 एंड दिस वाज x2. ओके, अब नेक्स्ट स्टेप में ये जो ब्रैकेट है इसको मैं ओपन कर रहा हूँ. सिमिलरली इसको भी मैंने ओपन किया हुआ है, ये देखिए ये ब्रैकेट ओपन किया हुआ है. ओके, सो इधर ब्रैकेट ओपन करते वक्त ये हो जाएगा आर स्क्वायर बाय फोर डी स्क्वायर प्लस टू आर बाय टू इंटू डी, ये आर डी रह जाएगा. ओके फाइन, थ्री बाय टू, और सिमिलरली इधर भी मैंने ब्रैकेट ओपन किया हुआ है. ऑल राइट, अब आप देखिए नेक्स्ट स्टेप में व्हाट हैपेंड. सो ब्रैकेट ओपन कर लिया था. ब्रैकेट ओपन करने के बाद अब आप देखो वही इधर इधर वो टर्म है वो सेम रह गया. ऑल राइट, वन अपॉन आर स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर बाय फोर, ठीक है, इधर आर डी, क्योंकि आई ऑलरेडी टोल्ड यू डी जो है दैट इज वेरी वेरी लेस कंपेयर टू दैट ऑफ आर बाय टू, इसलिए हायर पावर्स ऑफ डी यानी कि d स्क्वायर अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू जीरो लिया हुआ है. दैट इज व्हाई इस इधर से इधर आते वक्त d स्क्वायर का टर्म गायब हो गया होगा. आप देखो इधर भी नहीं है, बिकॉज़ d स्क्वायर का वैल्यू अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू जीरो हो गया. ओके, सो नेक्स्ट स्टेप में हमारा आंसर आ जाएगा r स्क्वायर प्लस r स्क्वायर बाय 4 प्लस r d रेज टू 3 बाय 2,
plus r square by 4 minus rd raised to power 3 by 2. ओके नाउ ये एक्सप्रेशन हमारा हो जाएंगे कैसे, देखिए इन दोनों को सोल्व करते वक्त 5 आर स्क्वायर बाई 4, सो एक्सप्रेशन इधर आ गया। देखिए इधर कोई चेंज नहीं है, इट्स द सेम थिंग ओनली। सो इधर आ गया आपका 5 आर स्क्वायर बाई 4 रेस्ट टू पावर 3 बाई 5 आर स्क्वायर बाई 4 प्लस आर डी रेस्ट टू पावर 3 बाई 2, और इधर हो गया आपका 5 आर स्क्वायर बाई 4 माइनस आर डी रेस्ट टू पावर 3 बाई 2, है ना। ये दोनों सोल्व किया हुआ है, ये इधर आ गया फाइन। ब्रैकेट के बाहर जो टर्म है इट्स रिमेन्स द सेम ओनली, इधर भी कोई चेंज नहीं है, इट रिमेन्स द सेम फाइन। अब मैंने क्या किया देखिए नेक्स्ट स्टेप में, इधर 5 r by 4 से मल्टीप्लाई किया और 5 r by 4 से डिवाइड किया। सिमिलरली इधर भी मैंने वही किया, 5 r by 4 से मल्टीप्लाई किया, 5 r by 4 से डिवाइड किया। ओके सो इधर मेरे पास 5 r square by 4 कॉमन हो जाएंगे, इधर भी 5 r square by 4 कॉमन हो जाएगा। ब्रैकेट के बाहर आ जाएंगे 5 r square by 4 raised to 3 by 2 डिनोमिनेटर में है। सो हम नेक्स्ट स्टेप में देखिए 5 r square by 4 raised to 3 by 2 स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर आ गया। इधर 5 r square by 4 बाहर आने के बाद इधर रह जाएंगे ओनली 1। ओके इधर आपके टर्म रह जाएगा सिर्फ ये a बच जाएंगे और एक स्मॉल लेटर d भी, तो हो जाएगा 4d by 5 r raised to 3 by 2 इधर 1 minus 4d upon 5 r raised to 3 by 2, ये टर्म बाहर आ चुका था। ऑल राइट अब आप देखो क्या होगा। अब आप देखिए मैंने कोई चेंज नहीं किया, इधर ब्रैकेट के बाहर जो पार्ट है देयर इज म्यू नॉट बाय 4 पाई, देखिए 2 पाई एन आई इनटू ये जो r स्क्वायर का जो टर्म था ना, हियर इट वाज r स्क्वायर रेस्ट टू पावर 3 बाय 2, सो इधर नीचे r क्यूब और ऊपर r स्क्वायर, सो दैट इज व्हाई ओनली r इज लेफ्ट ओवर हियर, सॉरी इधर ओनली r इज लेफ्ट ओवर हियर। ओके और नीचे इट शुड हैव बीन 1 अपॉन 5 बाय 4 रेस्ट टू पावर 3 बाय 2, दैट्स दैट कैन बी रिटन एज 4 by 5 raised to power 3 by 2 upon 1, वो इधर क्या हुआ है। So, alright, so वो change इधर आ चुका है, ये देखिए 4 by 5 raised to power 3 by 2 into इस वाला पार्ट को मैंने ऊपर लेके गया, so power minus में आ गया, देखिए minus 3 by 2 और इधर भी minus 3 by 2, दोनों को ऊपर लेके गया। alright, now this is of the format, ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट है this is of the format 1 plus x to power n, I repeat 1 plus x to power n। अब मैं क्या किया, ये वाला जो step है, ये वाला step, इसमें binomial theorem apply किया, किसके लिए, इस वाला part के लिए। okay, so 1 plus nx, higher terms हम ignore करेंगे, तो n का value minus 3 by 2 है, so 1 minus 3 by 2 into 4d by 5 plus इधर माइनस ऑफ माइनस प्लस हो जाएंगे, है ना, इधर पावर माइनस 3 है, माइनस 3 बाई 2 और इधर माइनस 4, सो 1 प्लस माइनस ऑफ माइनस प्लस हो जाएंगे 3 बाई 2 इंटू 4d। ऑल राइट अब आप देख सकते हैं इधर क्या हो गया, ये जो टर्म है हियर इट इज माइनस एंड हियर इट इज प्लस, ये दोनों एक दूसरे से कट जाएंगे, इधर सिर्फ बचेगा आपका 2, तो देखिए वो इधर आ गया 2, और बाहर का जो टर्म है एज़ इट इज रह गया म्यू नॉट बाई 4 पाई 2 पाई n into i upon r times 4 by 5 to power 3 by 2। ओके सो नेक्स्ट स्टेप में देखना मेरे पास न्यूमरेटर में 2 2 पाई 4 पाई, सो अब देखिए वो 4 पाई 4 पाई ये दोनों कैंसिल हो गया। ऑलराइट मेरे पास बच जाएंगे म्यू नॉट इनटू n i upon r times 4 by 5 to power 3 by 2। ओके 4 by 5 to power 3 by 2 का जो वैल्यू है that is 0.7155, all right, so that can be written as 0.722, so आपका जो final expression आ गया net magnetic field B equal to 0.72 times mu naught ni by r, and this was what they asked also, question में यही पूछा हुआ था।